सो गुड मॉर्निंग गाइज़। ये आज की सुबह हमारी कुछ ऐसी होती है। रॉयल इनफील्ड वाले भैया के साथ हम जा रहे थे आज अपनी बाइक पे लॉन्ग रूट पे, जिसके हमें इंजन में कुछ चेक करना था। और ये रही वो मशीन जिससे हमें चेक करना है इसके इंजन की साउंड के नॉर्मल है या नहीं। फिर इस मशीन से हम अपने बाइक की नॉर्मल साउंड चेक करते हैं, क्योंकि मुझे थोड़ा ऐसा डाउट हो रहा था कुछ आ रही है, तो मैंने सोचा चेक करा लेते हैं ना, टेंशन लेने की क्या ज़रूरत है। कोई नहीं, थोड़ा पेट्रोल ही तो खर्च हो जाएगा, मुझे पता है बहुत महंगा तेल है, 100 रुपये लीटर। तो हमारी बाइक ठीक थी। फिर हम यहाँ से वापस आते में हमारी यूनिवर्सिटी पड़ती है प्यारी डेंटल इंस्टीट्यूट हमारा। फिर इसके बाद हम चल देते हैं घर की ओर। नहीं, पहले हमें शोरूम जाना है, फिर वहाँ हमने अपनी बाइक ली यहाँ से, और लेने के बाद थैंक यू रॉयल इनफील्ड, और हम चल देते हैं घर।